आपके घुटने से भी कटकट की आवाज आती है, या फिर आपके बहुत ज्यादा मांसपेशियों में सूजन आ गई है, आपके घुटनों में बहुत ज्यादा दर्द होता है, या आपके पूरे जॉइंट्स में शरीर के बिल्कुल अकड़न हो गई है, तो बस ये 2 योग क्रियाएं रोजाना फॉलो कर लीजिए, हाथों हाथ रिजल्ट आपको मिलना शुरू हो जाएगा। अगर नहीं भी दर्द तो भी इनको फॉलो जरूर करें। इसके लिए आपने क्या करना है, पैरों को बिल्कुल सीधा कर लेना है और इस तरीके से आपने अपने पैरों को मूव करना है, जिससे कि आपके खून का दौरा आपके पूरे शरीर में अच्छे से होने लगेगा, मतलब लोअर बॉडी पार्ट में, और आपकी मसल एक्टिव हो जाएगी। दूसरे में आपको क्या करना है, इस तरीके से आपने इंटरलॉक करके अपने घुटने के नीचे यहाँ पर फिंगर्स को प्लेस करना है, हैंड को आपने बेंड करना है अपने पैर को और स्ट्रेट करना है। दोनों लेग्स में आपने इस क्रिया को कम से कम 50 दफा रिपीट करना है।